back of the truck. Huh? मैंने ना किये इन जगह ना जाके So, okay, am I audible to everyone? Yes, sir. So, in the previous class, I have not discussed with you. So, Raja Ram Mohan Roy ही देखे होंगे। Yes, sir. Okay, so are you समझ? दयानंद सरस्वती विषय देखिए, okay, are you समझ? तो राइट आ रही है समझ सो आ रही समझ समाज की फाउंड कर ले दयानंद सरस्वती द फाउंडर ऑफ आर्य समाज हूँ दयानंद सरस्वती एंड दयानंद सरस्वती ओरिजिनल ना कौन थी ये कह नोवन तंकर चाइल्डहुड नेम थिला मूल शंकर ओके मूल शंकर सो दयानंद सरस्वती आर्य समाज को 1875 रे ओके बॉम्बे रे तंके एस्टैब्लिश करथले कुडी बॉम्बे तंकर हेड क्वार्टर थिला कुडी बॉम्बे ओके एंड प्रीलिम्स रे बेले बेले क्वेश्चन आसे कि तापरे जो हेड क्वार्टर बॉम्बे रे थिला तंके ताकु चेंज कर देथले लाहौर हेड क्वार्टर जो थिला तंकर बॉम्बे रु शिफ्ट कर देथले लाहौर को ओके के 1877 ओके जस्ट 2 वर्ष पर ओके एंड तांकर गुरुदेव दयानंद सरस्वती गुरुदेव थिले वीरजानंद गुरुदेव दयानंद सरस्वती एंड दयानंद सरस्वती हूँ किंबा वीरजानंद हूँ सो बोथ एक्चुअली तांके ट्रेडिशनल नॉलेज रे बेस्ट बिलीव करते ओके दे आर नॉट एक्चुअली इंस्पायर्ड और इन्फ्लुएंस बाय वेस्टर्न एजुकेशन रू दे वेर नॉट इंस्पायर्ड तांके ट्रेडिशनल एजुकेशन रू बेसी प्रभावित थिले तांके सबबेले वैदिक ट्रेडिशन को फॉलो करते वैदिक ट्रेडिशन आमर ट्रेडिशनल वैदिक ट्रेडिशन को ही फॉलो करते एंड तांके गोटे फेमस स्लोगन गोटे अच्छी गो बैक टू वेदर्स तांके समाज को कहते कि गो बैक टू वेदर्स वेदर सब जिनसर आंसर अच्छे गो बैक टू वेदर वेदर्स वीई डी एस
ତାଙ୍କେ ବି ଯେଉଁ ପାଖଣ୍ଡବାଦୀ ଯେଉଁ ଜିନିଷ ଚାଲିଥିଲା ତାର ବିରୁଦ୍ଧରେ ଥିଲେ ଓକେ ସୋ ନେକ୍ସଟ ଲେଖନ୍ତୁ କଣ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ କଣ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ କ'ଣ ହି ରିଜେକ୍ଟେଡ୍ ଦ ରିଲିଜିୟସ୍ ରିଚୁଆଲିଜିମ୍ ରିଜେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ରିଲିଜିୟସ୍ ରିଚୁଆଲିଜିମ୍ ତାଙ୍କେ ଏଇସବୁ ରିଲିଜିଅନ୍ ରିଚୁଆଲିଜିମ୍ ଯେଉଁ ଅଧିକ ଆଡ଼ମ୍ବର ରିଚୁଆଲ୍ସ ଯାକ ଯେଉଁ ଥିଲା ଆମର ରିଲିଜିଅନ୍ରେ ମେନ୍ଲି ଯେଉଁ ଫଲୋ କରାହେଉଥିଲା ଏସବୁ ଜିନିଷକୁ ତାଙ୍କେ ରିଜେକ୍ଟ କରୁଥିଲେ ଆଣ୍ଡ 1863ର ଗୋଟେ ଘଟଣା 1863ରେ ତାଙ୍କେ ଗୋଟେ ପାଖଣ୍ଡ ଖଣ୍ଡନୀ ପତାକା ଗୋଟେ ହୋଷ୍ଟ କରିଥିଲେ ପାଖଣ୍ଡ ଖଣ୍ଡିନୀ ଦ ନେମ୍ ଯେଉଁଟା ସେ ନେମ୍ରୁ ହିଁ ଜଣାପଡ଼ୁଛି କି ପାଖଣ୍ଡ ଯେଉଁ ହେଉଛି ଯେଉଁ ଫାଲତୁର ରିଚୁଆଲ୍ସ ଯାକ ଯେଉଁ ହେଉଛି ତାକୁ ଖଣ୍ଡନ କରିବାର ଅଛି ତ ତା ପାଇଁ ହିଁ 1863ରେ ତାଙ୍କେ ଗୋଟେ ପାଖଣ୍ଡ ଖଣ୍ଡିନୀ ଫ୍ଲାଗ୍ ଗୋଟେ ହୋଷ୍ଟ କରିଥିଲେ କି ଯେତେ ପ୍ରକାର ସମାଜରେ ପାଖଣ୍ଡ ଅଛି ସେ ସବୁ ପାଖଣ୍ଡକୁ ଦୂର କରିବାର ଅଛି ସୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ କଣ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ ରିଜେକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ରିଲିଜିୟସ୍ ରିଚୁଆଲିଜିମ୍ ନେକ୍ସଟ କଣ୍ଟ୍ରିବ୍ୟୁସନ୍ରେ ହିଁ ଲେଖନ୍ତୁ ଆଟାକ୍ ଅନ୍ ସୋସିଆଲ୍ ଟେବୁ ମାନେ ବ୍ଲାଇଣ୍ଡ ବିଲିଫ୍ ଓକେ ବ୍ଲାଇଣ୍ଡ ବିଲିଫ୍ ସୁପରଷ୍ଟିସିୟସ୍ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଏଜ୍ ୱେଲ୍ ଏଜ୍ ସୋସିଆଲ୍ ଇଭିଲ୍ସ ଫର୍ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ସତୀ ହେଇଗଲା ମରିଆ ପ୍ରଥା ଏଇ ଯେତେ ବି ସୋସିଆଲ୍ ଟେବୁଜ୍ ବା ସୋସିଆଲ୍ ସୋସାଇଟିରେ ଚାଲି ଆସିଥିଲା ସେ ସବୁ ଜିନିଷକୁ ବି ତାଙ୍କେ ବିରୋଧ କରୁଥିଲେ ଓକେ ତାଙ୍କେ ବେଦକୁ ଇଣ୍ଟରପ୍ରେଟ ଯେଉଁ କରୁଥିଲେ ମଡ଼ର୍ନ କଣ୍ଟେକ୍ସଟରେ ତ ବେଦକୁ ଟାଇମ୍ ଆମର ଯେଉଁ ମଡ଼ର୍ନ କଣ୍ଟେକ୍ସଟରେ ତାଙ୍କେ ସବୁ ଇଣ୍ଟରପ୍ରିଟେସନ୍ କରୁଥିଲେ ଓକେ ତାଙ୍କୁ ଲାଷ୍ଟ ଜଣାପଡ଼ିଲା କି ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଏଜୁକେଟ୍ କଲେ ହିଁ ଲୋକମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଆୱେର୍ନେସ୍ଟା ଆସିବ ଓକେ ସୋ ଡାଟ୍ସ ୱାଏ ତାଙ୍କେ ଏଜୁକେସନ୍କୁ ବି ପ୍ରମୋଟ୍ କଲେ ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ୍ ପ୍ରମୋସନ୍ ଅଫ୍ ଏଜୁକେସନ୍ ଓକେ ତାଙ୍କେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ ସବୁ ନ୍ୟୁଜ୍ ପେପର ଯାକ ଲେଖିଛନ୍ତି ଓକେ ଆଣ୍ଡ ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ ସବୁ ମେଗାଜିନ୍ସ ଯାକ ବି ଲେଖିଛନ୍ତି ବଟ୍ ଯେଉଁ ଏଜୁକେସନ୍ ଆମେ ଏବେ ଦେଖୁଛୁ ଏଜୁକେସନ୍ ସୋ ଅଣ୍ଡର ଏଜୁକେସନ୍ ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ରାଇଟ୍ କି ଧୀରେ ଧୀରେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆର୍ଯ୍ୟ ସମାଜ 1893ରେ ଡିଭାଇଡ଼ ହୋଇଗଲା ଆଣ୍ଡ 1893ରେ ଯେତେବେଳେ ଡିଭାଇଡ଼ ହେଲା ସୋ ତାହିଁରୁ ଦୁଇଟା ବର୍ଗ ଆସିଲେ ଓକେ ସୋ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ବର୍ଗକୁ ଆମେ କହୁଛୁ କଲେଜ ଫେକ୍ସନ୍ ଆଣ୍ଡ ଗୋଟେ ବର୍ଗ ହେଇଗଲେ ଯିଏକି ମେନ୍ଲି ତାଙ୍କର ଏଜୁକେସନ୍କୁ ନେଇକି ଅଲଗା ଅଲଗା ଚିନ୍ତାଧାରା ଥିଲା କଲେଜ ଫେକ୍ସନ୍ ବାଲା କିଏ କରିଥିଲେ ମଡ଼ରେଟ୍ସ ମାନେ ଥିଲେ
एंड मॉडरेट्स माने फॉर एग्जांपल यू कैन राइट हंसराज एंड लाला लाजपत राय. तो 1893 रो कथा. ओके आर्य समाज गोट डिवाइडेड ओके बाय टू फैक्शन. वन इज कॉलेज फैक्शन जोड़ी की लाला हंसराज लाला लाजपत राय ताके रही गले एंड एम ए कॉलेज एस्टाब्लीश कले. ओके को कॉलेज जाक दयानंद एंग्लो कॉलेज एम ए स्टार्ट करते दयानंद एंग्लो कॉलेज. जो एबे भी अच्छी डीएवी स्कूल जाक डीएवी स्कूल डीएवी कॉलेज अपन पूरा नियर बाय एरिया रे भी सुनी थी कि डीएवी स्कूल डीएवी कॉलेज. सो इन माय इंटरव्यू एक्चुअली दे हैड बीन आस्क्ड बिकॉज आई वाज फ्रॉम डीएवी स्कूल. सो व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ डीएवी एंड व्हाई इट इज कॉल्ड दयानंद एंग्लो वैदिक. सो दैट वाज एक्चुअली आस्क्ड. सो दयानंद एंग्लो कॉलेज रो मेनली कौन थिला कि एठी वैदिक एजुकेशन प्लस एंग्लो इंग्लिश एजुकेशन मॉडर्न एजुकेशन. ओके तो इंग्लिश एजुकेशन हो एंड आमर जो ट्रेडिशनल एजुकेशन जोड़ा अच्छी वेदर एजुकेशन बोथ एजुकेशन को गोटे बैलेंस करके देवार अच्छे. ओके एंड लोक मान से एजुकेट कर अबाउट रिलीजन रे कौन असुविधा अच्छे सोसाइटी रे कौन असुविधा अच्छे कौन रिफॉर्म्स आनवार अच्छे सब जिन सेक्चुअली सीखा. सो दैट वाज कॉलेज फैक्शन. ओके एंड नेक्स्ट फैक्शन वाज गुरुकुल फैक्शन. ताके कहले कि कॉलेज फॉलेज कौन करुच आमर एंग्लो एजुकेशन कहीं देवा आम इंग्लीश एजुकेशन देवा ही नहीं. तो आउ गोटे फैक्शन थी गुरुकुल फैक्शन. गुरुकुल फैक्शन जे कि इंडियन गुरुकुल जोटा कि मेनली चलता आम एनसीएंट टाइम गुरुकुल से गुरुकुल को ही एक्चुअली नहीं कि चलने चेष्टा करते. सो गुरुकुल फैक्शन रे आपण इम्पोर्टेंट मनीष अच्छा लेख राम एंड मुंशी राम. ओके तो दुईटा फैक्शन रे डिवाइड होता 1893 रे किए आर्य समाज गोटे फैक्शन को कहवा कॉलेज फैक्शन गोटे को कहवा आम गुरुकुल फैक्शन. कॉलेज फैक्शन वाला डीएवी स्कूल जाक तैयारी कले एंड गुरुकुल फैक्शन वाला गुरुकुल जाक तैयारी कले. ओके मेनली हरिद्वार रे गोटे गुरुकुल होता. हरिद्वार रे गोटे गुरुकुल देखा आप मिल जाव 1902 रे. ओके तो आर्य समाज कंट्रीब्यूशन जाक आम देखिलु. अबे नेक्स्ट लिखा लिमिटेशन. लिमिटेशन कौन थी कि से माने एक्चुअली टोटली गुड़े पेन इंडिया जी गुड़े चलती एवं हिंदुस्तान पेन इंडिया हिंदुत्व कम्युनलिज्म को नहीं कि एक्चुअली चली थे से माने कहते कि जितकी भी लोक फोर्सफुली कन्वर्ट होती से पुणी आउ थे निजर धर्म को कन्वर्ट आम कई देवु एंड ताक शुद्धि मुवमेंट भी कहते. तो जेहेतु से शुद्धि मुवमेंट जो चली था अत्यधिक से शुद्धि मुवमेंट रे एक्चुअली कम्युनलिज्म अधिक देखा मिलता. ओके एंड मुसलिम्स मान प्राय बहुत डिस्क्रिमिनेशन एंड मुसलिम्स रू पुणी आउ थे हिंदू को कन्वर्ट करने चेष्टा करते बिकज अर्लीयर एक्चुअली मुसलिम्स मैंने हिंदूज को कन्वर्ट कर दे मुसलिम रे. तो जो मुसलिम जे कि हिंदू थिला एबे सी मुसलिम हो जाए ताकू तांके पुनर्व आउ थे ये करूँ. सो ये सब जिनस लगी जो पेन इंडिया हिंदुत्व पेन इंडिया कम्युनलिज्म जो जिन स्टार्ट है तो दैट इज वन काइंड ऑफ ए लिमिटेशन वी कैन से. सो राइट एक्सेसिव रिवाइवलिज्म
abandon Muslims. Excessive revivalism abandoned Muslims. Next, the tradition of Veda was attractive for high caste Hindu. ये ब्राह्मण्स एंड क्षेत्रिय वेदर देखिए तो से गोटे प्रिविलेज अच्छी बट जो लोअर क्लास पीपल मानी से प्रकार जिन एक्चुअली लिखाई नहीं. ओके, सो द ट्रेडिशन ऑफ वेदर्स वाज अट्रैक्टिव फॉर हाई कास्ट हिंदूज बट नॉट फॉर लोअर कास्ट पीपल. ऑडियो प्रॉब्लम अच्छी ना कौन ओके. सो दीज आर द लिमिटेशन ऑफ आर्य समाज. सो आम जी भी पढ़िलु से मेन्स वेरी वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन जाक भी प्राय तारी ही आसा किसी भी जिनसर क्वेश्चन जाक देखा भी मिले. ओके, बट प्रिलिम्स बहुत गुड़ा सब इंपोर्टेंट ही जाए. ओके, एंड जोटा कि आपको मेन्टेन कर नोट्सटा देदेवि प्रिलिम्स कैप्सूल देदेवि से प्रिलिम्स ही इंपोर्टेंट प्राय एंड प्रिलिम्स सीढ़ी बहुत गुड़ा सब संस्था थी फॉर एग्जांपल थियोसोफिकल सोसाइटी यहाँ प्रिलिम्स इंपोर्टेंट ही जाए थियोसोफिकल सोसाइटी मेनली यहाँ वेस्टर्न स्कॉलर्स मैंने जेकि इंडियन कल्चर रु इनफ्लुएंस होते आमर इंडियन ओरिएंटल फिलोसोफी रु जी इनफ्लुएंस होते वेस्टर्न स्कॉलर्स मैंने से मैंने एक्चुअली हिंदुइज्म को प्रमोट करने सोसाइटी तैयारी करते. ओके, मेनली यार फाउंडर किए थे थियोसोफिकल सोसाइटी रो फाउंडर थे मैडम एचपी लावर्स्की. ओके, ये यूएसए रे एक्चुअली स्टार्ट ही 1875. तापर इंडिया रे 1882 जेतो आसिला तो तार हेडक्वार्टर को शिफ्ट कर दिया गला मद्रास रे तार हेडक्वार्टर कर दिले. मद्रास रे गोटे जगह अच्छी अदियार मद्रास पाखरे गोटे जगह अच्छे. तो 1882 रे तांके हेडक्वार्टर को शिफ्ट कर दीथिले एंड ई जो थियोसोफिकल सोसाइटी रे भी एनी बेसेंट भी तांकर मेंबर थिले. एनी बेसेंट पॉपुलर जेकि आम इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट रे भी कंट्रीब्यूशन अच्छे. एनी बेसेंट एम एस ऑलकॉट मैंने सबू दे वेर एसोसिएटेड विथ थियोसोफिकल सोसाइटी. एंड आम बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो बीएचयू जो कि वेरी फेमस यूनिवर्सिटी
सेटा को फाउंड करते आमर अनी बेसेंट ओके बट तांके जो फाउंड करते तार ना थिला हिंदू कॉलेज सेंट्रल हिंदू कॉलेज बनारस पर 1916 ना चेंज करके तार बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी कर दिया गला बाकी जदि देखिए अनी बेसेंट वाज द फाउंडर ऑफ यू कैन से VHU बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी 1916 ना चेंज हो जाता बट ओरिजिनली 1898 ही अनी बेसेंट जे थे सेंट्रल हिंदू कॉलेज तैयारी करते बनारस सेंट्रल हिंदू कॉलेज एंड कॉलेज रो ना को 1916 चेंज की चेंज करी की बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी करते जाए सो ये सब प्रिलिम्स रो फैक्ट जाक ठीक है मन रखिए PDF भी प्रोवाइड कर देबी डोंट वरी PDF खुलू नहीं कार कार हाथ टेकिले बबीता चिन्मयी एंड बबीता ओनली बाकी समस्त खुलू एंड सबिता सो तीन जन खुलूनी बाकी समस्त खुलू ओके ठीक अच्छे PDF को मुझे रिसेंड कर दूसरी ओके तो ठीक अच्छे सो नेक्स्ट एपे देखा जोटा कि मेन्स इम्पोर्टेन्ट टॉपिक रोल ऑफ वेमेन्स क्वेश्चन आसी सारी रोल ऑफ वेमेन्स इन रिफॉर्म वेमेन गोटे सबुठ इम्पोर्टेन्ट टॉपिक हो जाए UPSC एंड OPSC ओके तो सीटा इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल मूवमेंट रे हमर वेमेन्स मान कंट्रीब्यूशन हो किंबा जे कोनसी जिनस रे ओके एसए पाई भी इम्पोर्टेन्ट GS पेपर 1, 2, 3, 4 सब जिनस रे वेमेन्स चिल्ड्रेन सीटा सब इम्पोर्टेन्ट ओके तो तापाई क्वेश्चन भी देखिया पे मिलिछि कि मेन्स रे बहुत गुडा क्वेश्चन वेमेन्स को रिलेटेड करकी आसीछि एसए भी आसीछि तो डैट्स वाई इम्पोर्टेंट ही जाए तो रोल ऑफ वेमेन इन रिफॉर्म्स तो मेनली स्टार्टिंग किए करते जो सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट स्टार्टिंग किए करते मेल रिफॉर्मर्स मैंने राजा राम मोहन रहीगले दयानंद सरस्वती विवेकानंद ये सब करते बट तापर धीरे धीरे आमको देखा मिलला कि फीमेल रिफॉर्मर मैंने भी आगक आसिले एंड ताके सब रिफॉर्म करने चेष्टा करते ओके सो राइट अर्लीयर इनिशिएटिव्स वेयर were taken up by male reformer then by female reformer और एक क्वेश्चन ऐसे कि जदि मेल रिफॉर्मर माने सोसाइटी बा रिलीजन को रिफॉर्म करने चेष्टा कले तो वेमेन माने कौन पे एक्चुअली निजे टांगे तापरे आगक आसिले से टाइम रे सेटा भी ओके राइट वे वन क्वेश्चन लिखंतु कि व्हाट फैक्ट व्हिच फैक्टर डिड इंस्पायर inspire the initiative for upliftment of
वेमेन प्रोग्राम इन कोर्स ऑफ सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट. Which factor did inspire the initiative for upliftment of women program in course of socio religious reform movement? Which factor did inspire the initiative for upliftment of women program in course of socio religious reform movement? ओके सो मेनली प्रॉब्लम कौन थे कि वेमेन प्रोग्राम स्टार्ट करिया पई वेमेन फनंकर इंप्रूवमेंट पई लोक माने कौन पे आगु को आसीले वेमेन माने कौन पे आगु को आसीले बिकॉज़ ऑफ द डिग्रेडेशन ऑफ वेमेन राइट डिग्रेडेशन ऑफ वेमेन इन सोसाइटी was supposed to be mother of all social maladive DIV maladive मैंने सोशल प्रॉब्लम्स ओके तो से गोटे नोशन आसला मेनली जेम्स मिल एंड डिफरेंट काइंड्स ऑफ वेस्टर्न स्कॉलर्स मैंने थे से माने डायरेक्टली इंडियन सोसाइटी को अटैक करले से माने कहले कि इंडियन सिविलाइजेशन होची डिग्रेडेड इंडियन सिविलाइजेशन एंड सीडी प्राय वुमेन्स मानों को किछि भी फैसिलिटी नहीं वुमेन्स मानों को खाली एक्सप्लोइटेशन होची से मानों को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलू नहीं इक्वालिटी मिलू नहीं ओके सो से माने भी डायरेक्ट अटैक करले तो नेक्स्ट लिखन तो जेम्स मिल मेड एन अटैक on Indian society and degraded Indian civilization. तो बाहर जिते बड़े लोक मैंने आम इंडियन समाज को इंडियन सोसाइटी को ताकु विरोध कले तो आमर इंडिया बुद्धिजीवी इंटेलेक्चुअल्स मान छाती फाटिला एंड तापर से निजे इनिशिएटिव लेवाई चेष्टा भी करें ओके एंड फर्स्ट स्टेप मिले किए राजा राम मोहन रॉय जी कि इंग्लिश एजुकेशन जाक मिलता तो इंग्लिश एजुकेटेड इंटेलेक्चुअल्स मैंने जी थे आमर से एक्चुअली स्टार्ट कले आमर ताके स्टार्ट कले कि वुमेन्स मान कंडीशन कौन पर खराब अच्छे आम देश में वुमेन्स को कहीं एजुकेशन मिलूना वुमेन्स मानक कौन पर इक्वालिटी मिलूना कौन पर सती प्रथा इम्पोज करा तो डिफरेंट डिफरेंट तापर से मैंने सोशल इवेल को फाइंड आउट कले कि चाइल्ड मैरेज होची इन्फेंटिसाइड होची सती सिस्टम होची विडो सिस्टम चली मरिया प्रथा भी चली समाज में सब जिते प्रकार सब जिन चली सब जिन सोसाइटी रिफॉर्म्स आने चेष्टा कले
तो फास्ट तो मेल रिफॉर्मर मैंने ही चेष्टा करते धीरे धीरे वेमेन मान लीडरशिप आमको देखा भी मिले ओके नेक्स्ट सोशली कन्शियस वेमेन सोशली कन्सीयस वेमेन रिछे एक्जामपल आमको देवाक पड़ो कु सोशली कन्सीयस वेमेन्स मैंने थे जेकि एजुकेशन वेमेन्स मान इम्प्रुवमेंट चेस्ट करते फॉर एग्जांपल बेगम ऑफ भोपाल बेगम ऑफ भोपाल ताके कौन करते एजुकेशन को प्रमोट करने चेस्ट करते प्रमोटिंग एजुकेशन ओके बेगम ऑफ भोपाल देन राइट बेगम ऑफ आर ओ के ई वाई ए रुकिया सखावत हुसैन बेगम ऑफ रुकिया सखावत हुसैन तांके मुस्लिम गर्ल्स पे स्कूल स्टार्टअप करती है स्कूल्स फॉर मुस्लिम वुमेन मुस्लिम वुमेन्स और गर्ल्स ताकि ये सब स्कूल पटना रे स्टार्ट कर थे पटना आउ हमरो आंके बेगम ऑफ भोपाल ताके अलीगढ़ रे गोटे स्कूल तैयारी करते अलीगढ़ एंड आंके स्कूल तैयारी करते पटना रे पटना कलकत्ता रे भी करी थी आंके पटना एंड कलकत्ता नेक्स्ट पंडित रामाबाई पंडित रामाबाई भी गोटे सरदार सदन बॉम्बे एस्टाब्लीश करते सरदार सदन सरदार सदन माने होम ऑफ विजडम होम ऑफ विजडम ता माने होचे होम ऑफ विजडम सरदार सदन तो वन काइंड ऑफ ए इंस्टीट्यूशन ओनली जोटी की एजुकेशन दिया हबो एटा बॉम्बे रे एस्टाब्लिश करथिले ताने तापर पुणे रे भी गोटे स्कूल तांके एस्टाब्लिश करथिले पंडित रामाबाई भी महाराष्ट्र रे बहुत काम करछन सरदार सदन होम ऑफ विजडम बॉम्बे रे नेक्स्ट एग्जांपल राइट माताजी हमको मेन्स में सब एग्जांपल जिते देवे से भल इम्प्रेशन एंड मार्क रखते ओके तो सब चेष्टा करेंगे एग्जांपल जाक कोट करने किसी डेटा एग्जांपल इंटरेस्टिंग फैक्ट्स माताजी महारानी तपस्वी ताके कलकत्ता रे गोटे महाकाली पाठशाला गोटे आई गई माताजी महारानी तपस्वी कलकत्ता कलकत्ता रे ताके गोटे महाकाली पाठशाला
नेक्स्ट है सिस्टर सुबलक्ष्मी, सिस्टर सुबलक्ष्मी आके मद्रास में गोटे स्कूल तैयारी करते फॉर विडो विडो एजुकेशन स्कूल फॉर विडो मद्रास तो मेल स्कॉलर्स माने वुमेन्स पाई बहुत काम करी जंते जेंति राजा राम मोहन रॉय हेले ईश्वर चंद्र विद्यासागर हैं तापरे एम जी रनाडे डिफरेंट डिफरेंट स्कॉलर्स माने थिले बट तापरे धीरे धीरे वुमेन्स माने भी हमको देखिया पे मिलला कि वुमेन्स माने निजे सोशली कॉन्शियस है कि तापरे निजरो वुमेन्स मानकर इंप्रूवमेंट पाई बहुत बड़े सब काम करथु जोडा कि हमें किसी एग्जांपल भी देखियो अबे नेक्स्ट देखिबा डिप्रेस्ड क्लास मूवमेंट डिप्रेस्ड क्लास मूवमेंट जैसे भी डिप्रेस्ड क्लास थे अनटचेबिलिटीज वाला मैंने जो थे से किसी मूवमेंट करें अलग लोक मैंने भी राइट्स लड़ी थे तो हम कह डिप्रेस्ड क्लास मूवमेंट एंड डिप्रेस्ड क्लास मूवमेंट सब बहुत बड़ा एडवोकेट बा प्रोपोनेंट होती बी आर अंबेडकर अंबेडकर वेरी फेमस पर्सनालिटी फॉर अनटचेबल फॉर डिप्रेस्ड क्लासेस तो डिप्रेस्ड क्लास मूवमेंट एक्चुअली हमें देखिबा फर्स्ट महाराष्ट्र रे केमती कौन है महाराष्ट्र तो महाराष्ट्र रे सब इम्पोर्टेंट पर्सनालिटी होती ज्योतिबा फुले ज्योतिबा फुले ज्योतिबा फुले वेरी इम्पोर्टेंट पर्सनालिटी तो राजाराम मोहन रॉय दयानंद सरस्वती तांके भी कास्ट को लेकिन एक्चुअली आवाज उठी थी बट दैट वाज नॉट मच सक्सेसफुल ओके तो हाई कास्ट वाला मानक तो टे ठीक ठाक हो जाऊला बट लोअर कास्ट जी थे अनटचेबल बा लोअर क्लास जो पीपल्स मैंने जो थे से मैंने भी इम्प्रूवमेंट देखा मिलना एंड से चली सो दैट्स व्हाई जो लोअर कास्ट लीडर मैंने आगक आसिले फॉर फाइटिंग एगेंस्ट ना एक्सप्लोइटेशन फाइटिंग एगेंस्ट ना डिस्क्रिमिनेशन ओके जो कास्ट डिस्क्रिमिनेशन होता कास्ट को लेकिन एक्सप्लोइटेशन कराला से जिनस को फाइट करने चेस्टा कले एंड सब इम्पोर्टेन्ट पर्सनालीटी होती ज्योतिबा फुले जे कि महाराष्ट्र ओके तांके गोटे इंस्टीट्यूशन तैयार करते सत्य शोधक समाज सत्य शोधक एसओ डी एच ए की एक सत्य शोधक समाज सत्य शोधक समाज ये समाज जो थिला सत्य शोधक समाज तो तांके ये समाज को एक्चुअली डिप्रेस्ड क्लास पीपल्स मानकर इम्प्रूवमेंट केमिति हम एंड इस इंस्टीट्यूशन को लेकिन डिफरेंट डिफरेंट रैली कैंपेनिंग जाक करुले जोड़ा कि एक्चुअली आवाज उठाते टू फाइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन ऑफ अगेंस्ट द कास्ट डिस्क्रिमिनेशन तो सत्य शोधक समाज तांके गोटे जर्नल भी लिखी थे फेमस जर्नल जोड़ा कि प्रिलिम्स भी आसी गुलामगिरी गुलामगिरी भी तांके लिखी छन तांके मेनली द्रविड़ कल्चर को ही सब कहते कि ओरिजिनल कल्चर एंड तांके कहते कि जो आर्यन्स मैंने आसिले होंगे इनवेडर्स जे कि आमर जगह को लुटिकी नहीं कि ए आर्यन्स एंड द्रविड़ कल्चर वाज द ओरिजिनल कल्चर एंड जो डिप्रेस्ड क्लास पीपल्स मानक जिते भी अत्याचार हो तो ये सब जिन बिकज ऑफ दिस आर्यन एंड तांके इवेन कंपेयर करुले कि अमेरिकन रो जो स्लेव्स मैंने गोटे टाइम थी अमेरिकन अमेरिका रे भी स्लेव्स मैंने ओके
एंड जितेबाला अमेरिकार जो जितेबाला स्लेवरी एबोल्यूशन है तो तांकर सेठी एबोल्यूशन ऑफ स्लेवरी को इंडिया रे सेलिब्रेट करी थी किए ज्योतिबा फुले सो ज्योतिबा फुले मैंने डिप्रेस क्लास मानी अनटचेबल्स मानी बहुत कम कर एंड दुईटा बड़ बड़ एग्जांपल हूँ सत्य शोधक समाज एंड गुलाम गुरु। नेक्स्ट इम्पोर्टेंट पर्सनालिटी हूँ गोपाल बाबा वालोंकर। गोपाल बाबा वालोंकर तो गोटे छोट जाति महर तो सी महर्स मानक ऑर्गेनाइज करते ऑर्गेनाइज द महर्स महर संप्रदाय महर कम्युनिटी लोक मानक ऑर्गेनाइज करके राइट्स लड़ापी चेष्टा करते किए गोपाल बाबा वालोंकर। आंके भी महाराष्ट्र रो ओके। नेक्स्ट भीमराव अंबेडकर। बी आर अंबेडकर आंके भी 1920s रे महर्स मानक ऑर्गेनाइज करते महर्स कम्युनिटी को लेड करते आंके फोर्सफुली टेम्पल एंट्री कहते फोर्सफुली टेम्पल रे एंट्री कर जदि तुमको टेम्पल रे एंट्री अलाउ करा हो नहीं तो फोर्सफुली तुम टेम्पल एंट्री करो तो फोर्सफुल टेम्पल एंट्री मूवमेंट तांके कर एटा 1929 रु 1935 घटना ये फोर्सफुल टेम्पल एंट्री भी करें चेस्टा करते तांके मनुस्मृति को जले देते मनुस्मृति रे बिकज मनुस्मृति रे लिखाई ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र अनटचेबल्स मानक विषय तो सीढ़ी तांके मनुस्मृति को कहले कि जले दियो बिकज सीढ़ी ए टाइप ऑफ डिस्क्रिमिनेशन विषय लिखाई एंड तांके जबरदस्ती इंटरकास्ट मैरेज निजे करे दूथले भीमराव अंबेडकर। तो मेन्स गोटे क्वेश्चन आसला कि जो भीमराव अंबेडकर सर अच्छा एंड गांधीजी दुटा बहुत बड़ पर्सनालिटी ओके। सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन गांधीजी गांधीजी विषय तो डिटेल आम क्लास नेबा बट एबे अंबेडकर सर जो एबे कथा उठी सो तेणुक क्वेश्चन आसी कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन गांधीजी एंड अंबेडकर एंड यहाँ गोटे इम्पोर्टेंट दुई जन जाक होकर गोटे इम्पोर्टेंट पर्सनालिटी गोटे फेमस लीडर सो डैट्स वाई क्वेश्चन एक्चुअली आस सो राइट डाउन डिफरेंस बिटवीन गांधीजी एंड अंबेडकर। सो फर्स्ट गांधीजी चिंताधारा को बुझापे चेष्टा कर गांधीजी गोटे सिंपल थिंकिंग हायर थिंकिंग एंड सिंपल लिविंग स्टाइल तांकर एंड तांके मेनली तांकर जो फिलोसॉफी अच्छी सत्य एंड अहिंसा ओके सो नॉन वायलेंस ट्रुथ एंड नॉन वायलेंस रो तांकर मेनली